सूरज ढल रहा है लेकिन रोशनी अभी भी बाकी है। वैसे ही जैसे हम थक जाते हैं पर ख्वाब कभी नहीं थकते। ये उड़ते हुए परिंदे कह रहे हैं कि राहें चाहे जितनी भी मुश्किल हो, फ्लाई एनीवे, क्योंकि रुकना सिर्फ थकावट होती है, हार नहीं। ये फूल ये सिखाते हैं खिलते रहो चाहे समय कितना भी कठिन क्यों ना हो। क्या पता किसी का दिन तुम्हारी मुस्कान से ही रोशन हो जाए। लाइफ इज नॉट परफेक्ट बट मोमेंट्स लाइक दिस दे मेक इट ब्यूटीफुल। सो जस्ट फ्यूज, ब्रीथ एंड फील अलाइव अगेन।